तो दोस्तों ये होम थिएटर हमने ठीक कर दिया है। इसमें ये टोन जो है, बेस वाला टोन ख़राब था, हमने तीनों टोन बदल दिए, ठीक है। और ये जो स्पीकर्स हैं, स्पीकर्स की हमने दो स्पीकर्स को सीरीज़ में कनेक्ट करके हमने लगा दिया है, ठीक है। और 4 स्पीकर्स है और इसकी साउंड टेस्टिंग आप सुन सकते हैं, ये देखिए। तो दोस्तों इसकी साउंड टेस्टिंग ये रही। काफ़ी बढ़िया बज रहा है ये। वो देखिए कपड़ा भी एकदम हिल रहा है।